अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। आज हम बात करने वाले हैं कोविड के पेशेंट की घर पर ट्रीटमेंट जो है किस तरह से कर सकते हैं। पहले नंबर पर अवलन तो आप कोविड के पेशेंट को जो है हॉस्पिटल में लेकर जाएं और उसका बाकायदा जो है ट्रीटमेंट करवाएं। लेकिन अगर आप जो है अपने पेशेंट का जो है हॉस्पिटल में आपको जगह नहीं मिलती, बेड नहीं है और इस तरह की सिचुएशन नहीं है, तो आप अपने पेशेंट को अगर आप उसका घर पर ट्रीटमेंट करना चाह रहे हैं तो आपको किन बातों को जो है मद्देनज़र रखना चाहिए और किन पॉइंट्स को जो है आपको ख्याल रखना चाहिए। आज की वीडियो के अंदर हम आपको माहिरीन की जो राय है और उनकी जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसकी मदद से हम आपको आगाह कर रहे हैं। तो बने रहिए हमारे साथ और इस वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आपको इससे फ़ायदा हासिल हो सके। कोरोना के हवाले से अगर आपके किसी प्यारे या किसी अज़ीज़ को कोरोना हो गया है तो इसके सबसे पहले घर के किसी कमरे में आइसोलेट कर देना चाहिए। कोरोना की कुछ बुनियादी जो अलामात हैं कुछ इस तरह से हैं। सबसे पहले तो जो कोरोना का पेशेंट होता है उसको डायरिया वो यानी कि मोशंस जो हैं वो लगते हैं। इसके साथ साथ बुखार यानी फ़ीवर का होना है और फिर आहिस्ता आहिस्ता सांस का फूलना यानी कि सांस में दुश्वारी होना है यानी कि सांस का उखड़ना है। ये कुछ कोरोना की मरीज़ की जो है बुनियादी अलामात हैं जो कि अमूमन देखी जा रही हैं। इसके साथ साथ आपने जब अपने मरीज़ को जो कि कोविड का पेशेंट है उसको आपने आइसोलेट कर दिया है तो आइसोलेट करने के बाद आपको किन बातों को जो है अगर आप घर पे ट्रीटमेंट करना चाह रहे हैं तो आपको किन बातों का जो है ख्याल रखना होगा। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर ये आगाह कर दूँ, यहाँ पर कुछ पॉइंट्स जो हैं बताए जा रहे हैं। ये कोविड के माहिरीन जो हैं उनसे जो राय लेने के बाद ही आपको जो है आगाह किया जा रहा है। तो चलिए यहाँ पर जो है बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले आपके पास जो है एक अदद जो है ऑक्सीजन का सिलेंडर जो है वो आपके पास जो है आपके घर में होना चाहिए। अगर नहीं है तो उसका अरेंज कर लें कि और उसके ऑक्सीजन का सिलेंडर जो है उसके साथ साथ जो है उसका एक अदद जो किट होती है वो भी आपके पास जो है उसका भी बंदोबस्त होना चाहिए। इसके साथ साथ अगर दूसरे नंबर पर बात करूं तो ऑक्सीजन मास्क का होना जो है वो भी बेहद ज़रूरी है। अगर आपके पास ऑक्सीजन सिलेंडर है और ऑक्सीजन इसके साथ साथ जो है ऑक्सीजन का मास्क जो होता है उसका होना भी बेहद ज़रूरी है। इसके बाद अगर मैं तीसरे नंबर पर बात करूं तो नाज़रीन इकराम आपकी सारी फैमिली को जो है हैंड सैनिटाइज़र जो है उसका बाकायदगी से इस्तेमाल करना चाहिए। ग्लव्स और मास्क का इस्तेमाल भी लाजमी करना चाहिए। आपके पास डिस्प्ले मॉनिटर का होना ज़रूरी है। अगर आपके पास डिस्प्ले मॉनिटर नहीं है तो आप जो है पल्स ऑक्सीमीटर जो है इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। डिस्प्ले मॉनिटर एक ऐसी डिवाइस होती है नाज़रीन इकराम जिस पर आप जो है अपने मरीज़ की जो है सैचुरेशन लेवल जो यानी कि ऑक्सीजन का लेवल जो है वो देख सकते हैं और उसकी जो है बाकायदगी से जो है नज़रें रख सकते हैं कि इसकी हमारे मरीज़ की जो है ऑक्सीजन का लेवल जो है वो कितना है, वो नॉर्मल है या कि नॉर्मल से कम है। तो वो सभी जो चीज़ें हैं आप डिस्प्ले मॉनिटर पर जो है देख सकते हैं। इसके साथ साथ अपने अपने मरीज़ की कोविड का जो पेशेंट है उसकी हार्ट बीट को भी वो चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं। अगर आप ये अफोर्ड कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है और अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते डिस्प्ले मॉनिटर को तो आप मार्केट से एक पल्स ऑक्सीमीटर जो है बआसानी मिल जाता है। उससे ये सभी चीज़ें जो हैं आप आसानी के साथ जो है देख सकते हैं। और यहाँ पर ऑक्सीजन की सैचुरेशन की बात की जा रही है तो मैं यहाँ पर आपको ये भी बताता चलूँ कि ऑक्सीजन की जो नॉर्मल जो है वैल्यू जो है वो 90 है ऑलमोस्ट होती है और अगर आपकी 90 से अबव होनी चाहिए, 92 90 के बीच अगर है आपकी ऑक्सीजन का लेवल जो है सैचुरेशन है तो वो बिल्कुल ठीक है। इससे कम नहीं होना चाहिए। अगर आपका सैचुरेशन लेवल जो है 92 से कम हो रहा है तो आपको अपने मॉलिज या किसी डॉक्टर से रजू करना चाहिए। और इसके बाद अगर मैं यहाँ पर कुछ तजावीज़ कह लें या इलाज के बारे में आपको आगाह करता चलूँ जो कि माहिरीन की राय के मुताबिक मैं यहाँ पर आपको आगाह कर रहा हूँ। तो सबसे पहले जो है डेक्सामेथासोन इंजेक्शन जो है कि स्टीरॉयड है जो कि यूज़ किया जा रहा है, जो कि बैरूनी ममालिक में भी कोविड के पेशेंट्स को जो है इस्तेमाल किया गया और इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स मिले हैं। और माहिरीन का कहना है कि डेक्सामेथासोन इंजेक्शन जो है वो बहुत ही अच्छा और इसके अच्छे रिज़ल्ट्स जो मिल रहे हैं। लेकिन आप डेक्सामेथासोन इंजेक्शन को हर किसी पेशेंट को जो है वो नहीं दे सकते। इसके लिए आपको अपने डॉक्टर या मौलिद से रजू करके ही अपनी कोविड के पेशेंट को इस्तेमाल करवाना चाहिए।
डेक्सामेथासोन इंजेक्शन जो है पाकिस्तानी मार्केट में इस नाम से अवेलेबल है। यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन के ऊपर जो है देख सकते हैं। और अगर इंडिया की बात की जाए तो डेक्सामेथासोन इंजेक्शन इंडिया में भारत में यानी कि इस नाम से मौजूद है। इसके अलावा यहाँ पर मैं आपको दूसरी एक और बात यहाँ पर आगाह करता चलूँ कि आप जो है कोविड के पेशेंट को जो है रेमडेसिविर जो इंजेक्शन है इसको भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं यही बात आगाह करूँगा कि ये सब चीज़ें जो हैं आप अपने डॉक्टर या मुआलिज की मदद से ही सब चीज़ें अपने कोविड के पेशेंट को इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि हर पेशेंट की जो है सिचुएशन वो डिफरेंट होती है। कोई किसी तरह का पेशेंट होता है और कोई किसी तरह का, तो ये सब चीज़ें जो है डॉक्टर की मदद से जो है आप अपने पेशेंट को इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको यहाँ पर ये भी बात बताता चलूँ कि आप जो है कोविड के पेशेंट को जो है विटामिन D3 का जो है इस्तेमाल जो है करवाना चाहिए, जो कि एक अच्छा है, जो कि इम्यून सिस्टम को आपके क़ुव्वत मदाफ़ती निज़ाम को जो है वो मज़बूत बनाता है। तो इसके लिए आप जो है कोविड के पेशेंट को जो है विटामिन D3 का जो है इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसके साथ साथ मैं यहाँ पर कुछ और पॉइंट्स जो है वो जो माहिरीन के मुताबिक जो है उनकी राय के मुताबिक जो यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ, आगाह करना चाहता हूँ, जो कि आपके लिए बेहद मुफीद साबित होंगी। तो माहिरीन का कहना है कि हमें जो है इस सिचुएशन में, इस वबा में जो है इस पेंडेमिक सिचुएशन में जो है गर्म पानी का इस्तेमाल करना चाहिए बिल्कुल। और इसके साथ साथ जो है विटामिन D3 का इस्तेमाल जो है वो करना चाहिए। और अगर एंटीबायोटिक की बात की जाए यानी कि इंजेक्टेबल एंटीबायोटिक की बात की जाए तो वो पिप्रासीन प्लस डेज़ोबैक्टम इंजेक्शन है। तो इसको जो है आप अपने पेशेंट्स को जो है इस्तेमाल करवा सकते हैं। हॉस्पिटल में लेकर जाना चाहिए। और अगर आपको हॉस्पिटल में जो है बेड ना मिले और जगह ना मिले तो आप जो है अपने पेशेंट को घर पर ट्रीटमेंट करना चाहते हैं तो आपको ये सभी बातों को जो है मद्देनज़र रखना चाहिए और इनसे फ़ायदा उठाना चाहिए। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले तो आप लोगों को कोशिश करनी चाहिए कि आप अपने मरीज़ को जल्द से जल्द जैसे मुमकिन हो हॉस्पिटल में मुंतकिल करें। और अगर आप जो है मुंतकिल नहीं कर सकते और अगर आपको ना मिले जगह तो आप जो है, जो हमने माहिरीन की रोशनी में आप तक जो नुकात जो हैं पहुंचाने की कोशिश की है कोविड के हवाले से, तो आप जो है उनके हवाले से उनको मद्देनज़र रखते हुए जो है आप उनको घर पर उनका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो अगर आपको आज की वीडियो हमारी जो है पसंद आए और थोड़ा सा भी किसी का फ़ायदा हो तो इसे दोस्तों के साथ, अज़ीज़ व अक़ारिब के साथ शेयर कीजिए ताकि कोई दूसरा भी इससे फ़ायदा उठा सके। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।